ए आखिर करत का है, ये तो तुमन जरूर सोचत हुआ। तो चला मैं ही तुमन ला बता देता हूँ कि यह कंपोस्टिंग वाले जगह के सफाई करत है, ताकि हमन फिर से कंपोस्टिंग ला नया सिरा से शुरू कर सकन। आज के ठो ग्रो बैग ला भी भरे हन संगवारी हो, और वीडियो ला बिल्कुल भी स्किप मत करिहा, काहे कि आज मैं तुमन ला बताने वाला हूँ एक जबरदस्त बहुत ही बेहतरीन फर्टिलाइजर के बारे में, जेकर बर तुमन ला चाहिए एक अनानास ला खा ले है, छिलका ला बचा के डब्बा में भर ले है। डब्बा ला पूरी तरीके से पानी में भर के ला 2-3 दिन तक छोड़ दे है। 2-3 दिन बाद वो जो पानी बची तेन में आउ ज्यादा पानी मिला के सभी पौधा में डाल सकत है। ओकर बाद जो अनानास के ऊपर के ओर के पत्ती होते तेन खर तरी के थोड़कन पत्ती ला हटा के ओला एक ठो कटोरी में डिप कर दे है, ताकि वह जरी आ सके। मोर से बहुत कन छोटे छोटे पौधा मन उग गए रहिसे, त ग्रो बैग में आज ओमन ला लगाए हो। मिलता अगला वीडियो में। जय जोहार।